हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग। आज यहाँ कल से इतनी बारिश हो रही, पहाड़ों में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। ये पूरा सर्दी चलेगी, एक दिन भी बारिश नहीं आई है। अभी कल से 24 घंटे हो गए बारिश को, अभी पता नहीं कब बंद होती है। नाला वो नदी सब बह रही है। ये हो रहा पहाड़ का मौसम। अभी भी हल्का हल्का बूंदाबांदी अभी भी हो रही है। हाँ, ये पूरा ठंडा हो गया, खूब ज़्यादा भी हो सकता है। इन जंगलों में बर्फ़ भी पड़ गया होगा, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों में। अभी बादल के उससे दिख नहीं रहा है।